एक बार फिर मैं सिंह ट्रेवल ब्लॉगर AK सिंह आपका स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको एक ऐसे रास्ते की ओर ले जा रहा हूँ जहाँ केवल वाटरफॉल्स हैं। 20 से 30 वाटरफॉल है और बड़ी खूबसूरती और ग्रीनरी है। ये जगह कांडी गांव है, पुणे के आसपास। ये पुणे से 70 to 80 किलोमीटर दूर है। तलेगांव के आसपास इलाका है, लेकिन टूरिस्ट लोग कम जाता है और अननोन है। मुझे बहुत बाद में पता लगा, तो मैं मोटरसाइकिल से वहाँ चला गया और मेरी पत्नी भी साथ में थी। तो मुझे बहुत ही अट्रैक्टिव लगा, इसलिए मैंने जहाँ जहाँ चाहा वहाँ अच्छे स्पॉट पर वीडियो बनाता गया। और मोटरसाइकिल से गया हूँ तो कुछ शॉट मोटरसाइकिल के साथ भी है और उम्मीद है कि अच्छा लगेगा। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा और मुझे जान का आश्चर्य हुआ कि इतनी अच्छी जगह पुणे के आसपास है। बहुत ही मज़ा आया और आप लोगों को पसंद आएगा। और जब पुणे आइए मानसून में, इस जगह की ओर जरूर जाइए। आगे बढ़ते हैं एक बार सिंह। अब हम लोग मैं और मेरी पत्नी तलेगांव से आगे कान्हा फाटा है, वहाँ से हम लोग राइट टर्न ले लिए हैं और हम लोग कांडी गांव की ओर प्रस्थान कर रहे हैं। मैं बाइक चला रहा हूँ और पत्नी मेरे पीछे बैठी हैं। और ये एक्शन कैमरा नहीं है, इसलिए फिल्म इतनी अच्छी नहीं मिलेगी। ये मोबाइल से लिया हुआ है तो थोड़ी काफ़ी हिलती डुलती नज़र आएगी, लेकिन आप देख रहे होंगे कितनी खूबसूरती है चारों साइड। अभी हम लोग कांडी गांव से करीब 40 किलोमीटर दूर हैं, बट यहाँ से ही आपको ग्रीनरी दिखाई पड़ती रहेगी। ये इंडस्ट्रियल इलाका है, तो अभी इंडस्ट्री काफ़ी दिखाई पड़ेगी। यहाँ से 5-10 किलोमीटर दूर फिर वाटरफॉल दिखलाई पड़ना शुरू हो जाएगा। ये हम एक नदी है, कितनी सुंदर नदी है, वहाँ देखिए आप, कितना अच्छा लग रहा है देखकर। ये हम लोग थोड़ी देर रुक गए कि देखा जाए कैसी नदी है, और मैं शॉर्ट मोबाइल कैमरा को नदी को दिखला रहा हूँ। अब देखिए कितनी अच्छी नदी है, कितना बढ़िया है, कितना पानी का बहाव है। ये तो कैमरे से पता नहीं चलेगा, वो तो महसूस करने की चीज़ है, कितनी खूबसूरती है। अब हम फिर आगे की ओर बढ़ना शुरू हो गए और आगे ऐसे ही बढ़ते रहेंगे और अच्छी चीज़ें दिखलाते रहेंगे। अब हम लोग एक जगह रुक गए हैं जो झरने के आसपास है। जैसा कि मैंने बोला था, यहाँ टोटल 31 छोटे छोटे स्ट्रीम्स, वाटर स्ट्रीम्स है। आज तारीख है 27 अगस्त। इससे बारिश कम हो गई है और रेन्स कम है, इसलिए स्ट्रीम काफ़ी छोटे हो गए हैं। और मैं बाइक से जा रहा हूँ, जैसे रास्ते में बोलते आ रहा हूँ कि इलाका इतना सुंदर। मेरी पत्नी साथ में है और वो आधा फ़ोटो वो ले रहे, आधा मैं ले रहा हूँ। अब यहाँ की ग्रीनरी देखिए आप, धान पैडी फील्ड कितने सुंदर चमक रहे हैं चारों साइड। पहाड़ों पर धूप है। आज क्रिसमस से सूर्य भी चमक रहा है और बारिश थोड़ी कम है, तो ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और इस तरह से अभी मुझे और 30 किलोमीटर आगे जाने पर खांडी पॉइंट मिलेगा। खांडी पॉइंट बहुत ऊंची जगह है और वहाँ से नीचे बिल्कुल रायगढ़ दिखाई पड़ता है। 3000 फीट का पॉइंट है और इस तरह रास्ते पर ग्रीनरी में चलता रहूँगा। धान के पौधे हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि रास्ते में ट्रैफिक बहुत कम है, जबकि ये पुणे बॉम्बे हाईवे से मतलब ओल्ड पुणे बॉम्बे हाईवे बीच में कट जाता है। एक मावल जगह है, ये इस जगह को मावल कहते हैं। ये हमको बॉम्बे तक जाने की ज़रूरत नहीं है, बीचों बीच तलेगांव से थोड़ा आगे जाने के बाद और लोनावाला से थोड़ा सा पहले
एक रास्ता कट के हम मावल की ओर निकल जाते हैं। लोग बाग आ रहे हैं पर ट्रैफिक काफ़ी कम है, धान की खेती है। और अब फिर आगे का रास्ता शुरू करते हैं, आगे की ओर। ये तो रास्ता ऐसा कि हरियाली और रास्ता है, इसलिए इस इलाके को हार्ट ऑफ मावल बोलते हैं। हवा में काफ़ी खुशबू है, हर जगह बासमती धान की खुशबू और बड़ा मज़ा आ रहा है। मन जहाँ रुकिए वहीं रुकने का मन कर जाता है, लेकिन समय का रिस्ट्रिक्शन, इसलिए आगे बढ़ते रहना पड़ता है। एक और जगह हम रुक गए जो काफ़ी अट्रैक्टिव था, दूर दूर तक विंड मिल दिखाई पड़ रही है। दूर दूर तक पहाड़ों पर विंड मिल दिखाई पड़ रहा है। मैं कैमरा जूम कर रहा हूँ, विंड मिल बादलों के चलते पहाड़ी पर शेडो है और इट लुक्स ब्लैक, लाइट ब्लैक, ब्यूटीफुल। और आपको एक अच्छे झरने को दिखला रहा हूँ। रेनी सीजन कम है, फिर भी झरने में काफ़ी पानी है और सुंदरता है। आप देखिए झरना कैसे है, ऊंचाई कितनी ऊंचाई, 200 फीट से कम से कम 600-800 फीट से पानी नीचे की ओर आ रहा है। काफ़ी अच्छा है, लेकिन दूर है, हम जा नहीं सकते। ये बरसात के बाद के फूल हैं, शीरा मीरा नाम है, शीरा मीरा बोलते हैं। बरसात के बाद जब धूप निकलता तो ये फूल खिल जाते हैं गुलाबी रंग अब हम फिर आगे की ओर बढ़ रहे हैं। बीच बीच में छोटे छोटे गांव हैं और कहीं कहीं फार्म हाउस भी बने हुए हैं, तो उनसे हम आगे की ओर बढ़ते हुए निकल रहे हैं। काफ़ी अच्छी हरियाली है, क्योंकि रेनी सीजन ख़त्म हुआ है, इसलिए काफ़ी ज़्यादा हरा भरा है और धूप चमकीली है तो और अच्छा लग रहा है बिल्कुल। और हमारी यात्रा और आगे की ओर बढ़ रही है। एक बार और इस वाटर स्ट्रीम का फ़ोटो। और आगे की ओर बढ़ते हैं। खंडी वाटरफॉल रास्ते के हम लोग जा रहे हैं। चारों साइड पहाड़ और ग्रीनरी है। कौन कहता है कि पूना का आसपास खूबसूरती कम है, और क्या ज़रूरत है शिमला जाने का और स्विट्ज़रलैंड जाने का। अभी मैं बाइक से जा रहा हूँ और रास्ते की खूबसूरती आप देखते जाइए। जो आता है देख
अब मैं एक जगह और रुक गया हूँ जहाँ पर कि 3-4 ऐसे झरने दिखलाई पड़ रहे हैं। 1 2 3 दूर 4 5 और 6। 1 2 3 4 1 3 4 5 और 6 स्ट्रीम में यहाँ है। मैंने जैसा बोला था टोटल 28 से 30 स्ट्रीम दिखाई पड़ रहे हैं। 1-2 वाटर सूख गए हैं चूँकि मानसून एंड होने के करीब है और पिछले 10 दिनों से बारिश हुई नहीं है, बहुत कम है। तो ये देखिए जो पानी आता है पावर स्टेशन से पानी है, टाटा पावर स्टेशन में कुछ यहाँ पर शायद जनरेशन सिस्टम भी है, वो पानी जमा है चारों साइड। हमारी पत्नी बहुत थक गई हैं इसलिए आराम कर रही हैं। अच्छा वो बोल रही बिल्कुल नहीं थकी हूँ। अब उन्हीं की बात सुन लीजिए क्या बोल रही हैं। बिल्कुल नहीं थकी हूँ, फ्रेश, एकदम फ्रेश फील कर रही हूँ। थकान बिल्कुल नहीं है। बहुत ठंडी हवा चल रही है, मौसम बहुत अच्छा है, बारिश भी नहीं हो रही है, इसलिए वेदर बहुत अच्छा है। एक साइड पहाड़ पे झरने, दूसरी साइड पानी दिख रहा, पता नहीं अब बरसात का है या खेतों में लगा है, मुझे नहीं पता है। और मैं यहाँ एक छोटी चाय की दुकान पर रुक गया हूँ और चाय थोड़ा देख रहा हूँ, बिस्कुट ले रहा हूँ। चारों साइड है, खूबसूरती है, बड़ा मज़ा आ रहा है देखकर। अब खांडी 15 किलोमीटर दूर और यहाँ से रह गया है। काफ़ी ठंडी हवा है, रुक जाने का मन कर रहा है, रुक गया। थोड़ा चाय वो ले लिया जाए, बिस्किट्स ले लिया जाए, इसलिए हम रुक रहे हैं। और फिर आगे बढ़ जाना है, यहाँ से आगे फिर बढ़ जाएंगे हम। जगह देखकर बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। रोड के किनारे ऐसी शांत जगह पर कुछ भी खाने में बड़ा मज़ा आता है, इसलिए मैं यहाँ खा रहा हूँ। रोड में मैं हूँ बस और कोई नहीं है। बड़ा अद्भुत फीलिंग होती है रोड पर, और कोई नहीं है। जंगल है, पहाड़ है। एक छोटे से चेक डैम के पास हम रुक गए हैं। यहाँ बड़ा अच्छा लगता है और यहाँ लोग स्नान भी करता है। एक गांव का लड़का देखिए, स्टाइलिश लड़का है और मोटरसाइकिल साफ़ कर रहा है, FZ चलाता है और रेसिंग भी करता है। शायद उसकी बहन है, वो भी साथ दे रही है। और और यहाँ PNG कैंपिंग है, यहाँ कैंपिंग भी किया जा सकता है। और अभी तो सैटरडे संडे यहाँ अच्छी भीड़ होती है। आज तो खाली दिन है, तो मैं भी सोचता हूँ क्यों नहीं मोटरसाइकिल को मैं भी यहाँ धो लूँ। नहाने के लिए कपड़ा लाया नहीं तो मैं नहाता भी। तो ये छोटा सा चेक डैम और बड़ी खूबसूरती है। देखिए दूर झरने का। हमारी पत्नी बोल रही मैं नहाऊंगी, मैंने कहा नहाऊंगी कैसे, कपड़ा बदलने की जगह ही नहीं है, तो हाथ पे धो लो कम से कम। अच्छी जगह है। पानी काफ़ी अच्छा है। आप लोग यही पानी पीते होंगे? पानी पीते पी लेना है ना खूब। ये पानी चांगला है, बढ़िया है, बहुत अच्छा पानी है। और अब आगे बढ़ा जाए और आगे हम फिर प्रस्थान करते हैं। बस लग रहा है ऐसा कि मैं अरुणाचल हिमाचल प्रदेश का कोई जगह आ गया हूँ। पानी कलकल करती हुई पत्थरों पर बहती जा रही है।
बहुत ही अच्छी, बहुत अच्छा, अद्भुत अद्भुत। दूर से मैं कैमरा शो कर रहा हूँ, देखिए पानी कितनी अच्छा है, कैसा बहते जा रहा है। और ये जाकर डैम में पानी रुक जाएगी। हमारी पत्नी वहाँ जा रही हैं, पानी में पैर धोना है, बहुत अच्छा लग रहा है इसलिए वहाँ चली गई। अद्भुत फीलिंग है, आने से पता लगता है कैसा जगह है। कैमरे में क्या पता लगेगा, कैमरे में तो 5% है, बाकी तो ऐसे देखने का चीज़ है, महसूस करने की चीज़ है। जो प्रकृति प्रेमी लोग हैं यहाँ आते हैं और ज़रूर आते हैं। बहुत लोगों को पता ही नहीं चलता कि ये जगह कहाँ है, इसलिए नहीं आ पाते हैं कि वो पता ही नहीं चलता जगह कहाँ है, और मिस कर जाते हैं। मैं आपको ऐसा पहाड़ दिखला रहा हूँ जो ऐसा लग रहा है किसी आज मैन मेड है, इतना फ्लैट है बिल्कुल। आप देखिए बिल्कुल फ्लैट, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि किले का कटिंग अब दीवार हो गई किसी किले बिल्कुल किले का दीवार, ऐसा मैंने देखा नहीं इस तरह का कटिंग। बिल्कुल किले का दीवार की तरह लग रहा है, और उससे पानी गिर रहा है, झरना गिर रहा है। ऐसा बहुत कम दिखाई पड़ता है, बिल्कुल भाई लग रहा है किले का दीवार हो। फ्लैट है, काफ़ी ऊंचा है, ऑलमोस्ट 600 to 700 फीट ऊंचा, बिल्कुल वर्टिकल लग रहा है, ऐसा कटिंग किया हुआ है। मोस्ट प्रोबेबली इग्नियस रॉक है और लेयर्ड में बना हुआ, बिल्कुल वर्टिकल है और बहुत स्मूथ चिकना है। ऐसा लग रहा है किसी ने पानी गिरने की वजह से इतना होता है। हाँ, हो सकता है पानी गिरने की वजह से हो गया, ये भी एक वजह है। हैवी रेन में काफी हाँ, लेकिन इतना वर्टिकल कैसे हुआ? वो चिकना से वर्टिकल नहीं हो सकता। हम्म हम्म हाँ, इतना मुझे रुका नहीं। पानी गिरते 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 स्मूथ हो गया है। स्मूथ गिरेगा तो कटिंग वहाँ पानी वर्टिकल है ही। नहीं कट है लेकिन स्मूथ। हाँ, स्मूथनेस हो सकता है, बट यहाँ नहीं, वो ये इग्नियस रॉक का करेक्टर होता है ऐसा। हाँ होता है, वो मैग्मा होता है ना, पिघलता है। तो इस तरह से हम लोग एक अच्छी जगह सोचा कि इसको भी डाल दिया जाए, जिससे कि कोई अगर आए विजिट करे तो जगह रुकने का मन करे। जहाँ भी रुक जाओ वहीं रुकने का मन करने का, आगे जाने का मन कर ही नहीं रहा है, किया क्या जाए। अब देखिए कब मैं आता हूँ, अब यहाँ पूरी तैयारी करके आना पड़ेगा जिससे झरने में नहाया जाओ, पूरा दिन बिताया जाए। बस लग रहा है ऐसा कि मैं अरुणाचल हिमाचल प्रदेश का कोई जगह आ गया हूँ। पानी कलकल करती हुई पत्थरों पर बहती जा रही है, बहुत ही अच्छी, बहुत अच्छा, अद्भुत अद्भुत। दूर से मैं कैमरा शो कर रहा हूँ, देखिए पानी कितनी अच्छा है, कैसा बहते जा रहा है। और ये जाकर डैम में पानी रुक जाएगी। हमारी पत्नी वहाँ जा रही हैं, पानी में पैर धोना है, बहुत अच्छा लग रहा है इसलिए वहाँ चली गई। अद्भुत फीलिंग है, आने से पता लगता है कैसा जगह है। कैमरे में क्या पता लगेगा, कैमरे में तो 5% है, बाकी तो ऐसे देखने का चीज़ है, महसूस करने की चीज़ है। जो प्रकृति प्रेमी लोग हैं यहाँ आते हैं और ज़रूर आते हैं। बहुत लोगों को पता ही नहीं चलता कि ये जगह कहाँ है, इसलिए नहीं आ पाते हैं कि वो पता ही नहीं चलता जगह कहाँ है, और मिस कर जाते हैं। इस तरह हम लोग पहुँच गए खांडी पॉइंट। दिस इज द हाईएस्ट पॉइंट एंड
ये ऊंचाई पर हम लोग हैं और यहाँ और भी कुछ लोग आए हुए हैं, यंग कपल्स देयर। और ये हम लोग जो देख रहे हैं ये नीचे का व्यू है। ये कम से कम आई थिंक ये मस्ट भी 2 से 3 हज़ार फीट एल्टीट्यूड पर है और नीचे खपोली दिखाई पड़ रहा है। खपोली एक जगह है जो लो एल्टीट्यूड पर है, प्लेन में है। वहाँ से आप अलीबाग और बॉम्बे वगैरह जाते हैं तो ऐसे आप रोड से खपोली जाए तो काफ़ी टाइम लगता है, बट इस जगह से एरियल व्यू से काफ़ी नज़दीक लग रहा है और छोटे छोटे झरने और स्ट्रीम दिखाई पड़ रहे होंगे आपको। इट्स अ ब्यूटीफुल प्लेस वर्थ विजिटिंग। हमारी पत्नी बैठी हैं, शी इज़ वेरी स्केयर्ड ऑफ कमिंग टू दिस प्लेस, बट आई फोर्सिबली ब्रॉट हिम। सी द नेचर। डर के आगे दुनिया है और डर के आगे ही ज़िंदगी है। डरने से कुछ नहीं मिलता है। आप देखिए जगह कितनी अच्छी, चारों साइड कितना साइलेंस है, ऑल ब्यूटीफुल साइलेंस ऑल वेयर। अब यहाँ से हम लौटेंगे, हमारा लौटना शुरू हो जाएगा। यहाँ एक छोटा सा वाटर स्ट्रीम है, वहाँ हम चलते हैं और वाटर स्ट्रीम को देख लेते हैं। एक छोटा वाटर स्ट्रीम है, हम वाटर स्ट्रीम को जा रहे हैं। ये वाटर स्ट्रीम ही नीचे गिरती है तो झरना बन जाता है। आपको मैं दिखला रहा हूँ। ये झरना है, यही नीचे, ये नीचे जाता है और नीचे गिरने से एक अच्छा वाटरफॉल दिखाई पड़ता है। आप देखिए कितनी ऊंचाई पर हमें ब्यूटीफुल है ना। तो इस से अब हम लौटेंगे और कुछ वीडियो लेते रहेंगे।